बिजली गई और पूरा घर अंधेरे में? अब टेंशन छोड़िए। ओब्लिवियन की रिचार्जेबल एलईडी कैंपिंग लैंटर्न हर मुश्किल समय की भरोसेमंद साथी है। चाहे कैंपिंग हो, रात की यात्रा हो या अचानक बिजली चली जाए, यह शानदार रोशनी देकर आपका काम आसान बना देती है। इसकी 3 अलग-अलग लाइट मोड्स जरूरत के हिसाब से इस्तेमाल किए जा सकते हैं। ऊपर दिया गया हुक इसे कहीं भी टांगने की सुविधा देता है, जिससे हाथ भी फ्री रहते हैं। रिचार्जेबल होने की वजह से बार-बार बैटरी खरीदने का झंझट भी खत्म। हल्की, पोर्टेबल और मजबूत होने के कारण इसे कहीं भी आसानी से ले जाया जा सकता है। अब अंधेरा चाहे जितना भी स्मार्ट बने, यह लालटेन उससे 2 कदम आगे ही रहेगी। एक बार इस्तेमाल करेंगे तो हमेशा अपने पास रखना चाहेंगे।